वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की अपडेट ये है कि एक्चुअली में आज से नहीं परसों से हो रहा है, स्कूटी की थोड़ी तबीयत खराब है। ये हुआ कि परसों उसको थोड़ा सा गले में दिक्कत हो रही, तो मैंने ध्यान दिया ठंडा पानी पी लिया है, तो उसकी वजह से उसको ठंड वंड लग रही है। तो ऐसे कल थोड़ा सा पता कब सा हो रहा था, गले में खराश वगैरह जो बहुत ज़्यादा हो रही। तो कल भी मतलब कल हम चले गए थे, बाहर निकल गए थे शाम को, जब हम वापस आए तो वो सो गया था। बट आज सुबह से उठे ना, उसको खांसी नहीं हो रही है, उसको बड़ा खराश बैठ जा रहा है खांसते खांसते। तो अभी तो वरुण चला गया है स्कूल, उसको मैंने फ़ोन कर दिया कि वो जल्दी जाने का ट्राई करे, तो डॉक्टर को लेके जाए कुछ ना कुछ तो सीरियस हुआ है। ऐसा तो रहता नहीं है, ऐसे मैं इसको दिखा रही हूँ, वरना वो बड़ा एक्टिव रहता है। अब मैं दिखा रही, जैसे मैंने बहुत ट्राई कर लिया है इसको, मैं इसको यहाँ से उठा रही हूँ तो वहाँ बैठ जा रहा है, वहाँ से उठा रही हूँ तो यहाँ बैठ जा रहा है। पर ये आज उदास है, इतना उदास इसको भी रहता नहीं है, इसको भी बड़ा शैतान बच्चा है। और वो इतने टाइम में तो वो भागता रहता है, और सुबह के टाइम तो उसका बड़ा एक्टिव टाइम होता है कि इधर भागना उधर भागना। हाँ, तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि स्कूल की तबीयत खराब है, तो वरुण को फ़ोन करा था, तो वरुण अभी स्कूल से आया जल्दी आ गया था इस वजह से कि स्कूल की तबीयत खराब है, तो इसलिए लेके जा रहे हैं डॉक्टर के यहाँ। इसको भी बैठा ही रहा, अभी थोड़ा ठीक लग रहा है, बट सुबह से तो बहुत ज़्यादा खराब हालत थी। तो आ गए डॉक्टर के यहाँ, और शायद आज ये बंद है, गया है देखने के लिए। हाँ, बंद ही है, तो देखते क्या होता है। वरुण चेक कर रहा है, खुल तो रहा है, थोड़ा सा खुला हुआ है, वो चेक कर रहा है, क्योंकि इसको भी तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहा है, उसकी हालत बहुत ख़राब है। वो देख रहा है कि क्या हो रहा है, बाहर क्यों खड़े हैं हम यहाँ रास्ते में। अर्पित लगा रहा है फ़ोन की, देखते हैं कि किस टाइम तक खुलेगा, वरना वापस जाना पड़ेगा, या तो फिर आसपास वहीं किसी और क्लिनिक पे चलेंगे, क्योंकि बाद में आना पड़ेगा भैया, क्योंकि उसको हॉस्पिटल बंद है, तो वापस जा रहे हैं। शाम को बुलाया शायद। अर्पित ने डॉक्टर को फ़ोन किया था, तो डॉक्टर ने बोला शाम को 6 बजे आना है, तो वापस शाम को 6 बजे जाएंगे। आ गए वापस घर, तो शाम को फिर जाए डॉक्टर के यहाँ। तो मिलते फिर शाम को आपसे। दोपहर को जब डॉक्टर के यहाँ गए थे तो क्लिनिक बंद था, डॉक्टर को फ़ोन किया तो उन्होंने बोला कि शाम को 6 बजे के बाद आना। तो अब दोबारा जा रहे हैं डॉक्टर के यहाँ, तो उसको भी जैसा कि देख रहे हैं थोड़ा सा आज उदास है ही। तो अब देखते हैं जाकर क्या है क्या नहीं है। वैसे होप कर रहे हैं कि ज़्यादा कुछ होना, पर फिर भी डॉक्टर इसका अभी चेकअप करेगा तब बताएगा क्या हुआ है। मिलते हैं वहाँ पर जाकर। डॉक्टर ने स्कूबी को पास में ही भेज दिया है टेस्ट वगैरह कराने के लिए, उसके बाद पता चलेगा उसको एक्चुअल में हुआ क्या है। टेस्ट वगैरह करा के स्कूबी आ गया है वापस क्लिनिक। तो अब उसका चल रहा है नेसेसरी ट्रीटमेंट, जो उसको एंटीबायोटिक वगैरह जो लगना है तो वो लग रहा है। और उसको भी बेचारा पेन में है, उसको बहुत ज़्यादा इंजेक्शंस लग रहे हैं। चलो जो भी है, बट ये ट्रीटमेंट ज़रूरी है, लापरवाही नहीं कर सकते। अगर उसको कुछ थोड़ा भी हुआ है, कि वो बहुत सेंसिटिव डॉग है, तो अभी डॉक्टर से बात करेंगे एक्चुअल में कि उसका ट्रीटमेंट कितना लंबा चलना है और कैसे होना है। अभी तो उसको डॉक्टर ने आके प्रिकॉशंस वगैरह के लिए जो भी नेसेसरी ट्रीटमेंट है इमीडिएटली वो कराए। उसके बाद पता चलेगा कि एक्चुअल में आगे होना क्या है। अभी का ट्रीटमेंट करा के तो वापस आ गए हैं मार्केट में। ये छोटी सी लेन किट नहीं है, यहाँ फास्ट फूड लगता है। तो मुझे यहाँ पर एक बालाजी वाला करके गोलगप्पे वाले हैं, मुझे उनके गोलगप्पे अच्छे लगते हैं। मीन्स इतने अवेलेबल है उसमें सबसे अच्छे मुझे उनकी लगते हैं। तो उनका आए है तो एक बार गोलगप्पे खा के जाएंगे, मेरा बड़ा मन भी था गोलगप्पे खाने का। गोलगप्पे खाकर मैंने ऑर्डर कर दिया टिक्की को, और अब मेरी आ गई है टिक्की है, मैं खा रही हूँ, इंजॉय कर रही हूँ टिक्की। तो मिलते हैं आपसे घर जाकर। नाव आ गए हैं घर पर, और मैंने चेंज वगैरह कर लिया है। और अब स्कूबी के बारे में बात करें तो स्कूबी के बारे में अपडेट ये है कि स्कूबी कैनल कफ हो गया है, और डॉक्टर ने बताया कि उसका ट्रीटमेंट 1 वीक का होगा।
तो 1 वीक तक उसको डेली उसका हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, उसका जो भी नेसेसरी ट्रीटमेंट है वो होगा। उसके 10 दिन के बाद उसका वैक्सीनेशन कर दिया जाएगा और फिर उसके बाद वो ठीक हो जाएगा। तो इतना कोई सीरियस मैटर है नहीं, बट थोड़ा सा प्रिकॉशंस यूज़ करना होता है और ट्रीटमेंट तो ज़रूरी है ही। तो आज का व्लॉग बस स्कूटी के बारे में ही था। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरे व्लॉग्स पसंद आ रहे हैं तो मेरे व्लॉग्स को लाइक कीजिए, उन्हें शेयर कीजिए, उन पर कमेंट कीजिए। तब तक के लिए बाय।